ALP-CPT-2 और जेईई के जब से एग्जाम डेट आए हैं, इसको लेके कैंडिडेट्स जो है वो परेशान है, क्योंकि आपका जो है 19 को ALP-CPT-2 का डेट दिया हुआ है और 20 से जो है जेईई का दिया हुआ है। और इधर कुछ दिन पहले आपके आरपीएफ कांस्टेबल के भी एग्जाम डेट आए थे, जो कि 2 मार्च से लेकर 20 मार्च तक होना है। अगर किसी कैंडिडेट्स ने तीनों पोस्ट के लिए फॉर्म फिलअप किया है तो वो अपना एग्जाम कैसे देंगे, क्योंकि ALP और जेईई के एग्जाम जो है एक ही दिन के अंतराल में, इसी चीज़ को लेकर जो है कैंडिडेट्स परेशान है। तो जो है डेट आपका चेंज होगा या नहीं, ये आप ही पर डिपेंड करता है। आपको जो है आरबीआई को एक मेल करना चाहिए, जिसके बारे में मैंने एक फुल डिटेल जो है वीडियो बनाया हुआ है। आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं, आपको पूरा डिटेल में पता चलेगा कि आपको क्या मेल करना है, क्या नहीं करना है। ठीक है, उसके बाद हो सकता है रेलवे जो है आपकी उन बातों को सुने और जो है डेट के बीच में कुछ गैप वो दे।